बिलावल राख ले हम ते बिगरी सील धर्म जप भगत नाकीनी हाउ अभिमान टेड पगरी रहाऊ अमर जान सच्ची एह काया एह मिथ्या काची गगरी जिन है निवाज साज हम किए तिसह विसार अंबर लंगरी संधिक तोह साध नहीं कहिए शरण परे तुम्हरी पगरी कह कबीर एह बिनती सुनिए है मत घाले जम की खबरी हे परमेश्वर मुझे बचा लो मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है ना ही चरित्रवान बना ना ही कोई धर्म किया ना जप किया और ना ही तेरी भक्ति की अपितु अभिमान में कुपथ पर ही चलता रहा रहाऊ अपने इस काया को अमर मानकर इसका पोषण करता रहा किंतु यह कच्ची गागर की तरह मिथ्या ही निकली जिस परमात्मा ने दया करके मुझे सुंदर बनाकर पैदा किया है मैं उसे ही भुलाकर दुनिया के लगाव में लगा रहा हे मालिक मैं तेरा चोर हूँ और तेरा साधु नहीं कहला सकता मैं तेरे चरणों की शरण में आ पड़ा हूँ कबीर जी कहते हैं कि हे प्रभु जी मेरी यह विनती सुनो मुझे यमराज की कोई भी खबर मत भेजना बिलावल दरमादे डाडे दरबार तुझ बिन सुरत करे को मेरी दर्शन दीजे खोलह की वार रहाऊ तुम धन धनी उदार त्यागी श्रवण सुनियत सुजह तुम्हार मांगो कह रंक सब देखो तुम है ही ते मेरो निस्तार जय देव नामा बीप सुदामा तिन कौ कृपा भई है अपार कह कबीर तुम समरथ दाते चार पदार्थ देत न वार हे परमात्मा मैं बहुत लाचार होकर तेरे दरबार में आ खड़ा हूँ तेरे बिना अन्य कौन मेरी देख रेख करे किवाड़ खोलकर मुझे दर्शन दीजिए रहाऊ तुम बहुत धनवान उदार चित एवं त्यागी हो और अपने कानों से तुम्हारा ही सुयश सुनता रहता हूँ मैं तुझसे क्या दान मांगूं मैं सबको ही कंगाल देखता हूँ और तुझसे ही मेरा निस्तार होना है जय देव नाम देव एवं सुदामा ब्राह्मण जैसे इन भक्तों पर तेरी अपार कृपा हुई है कबीर जी कहते हैं कि हे दाता तू सर्व कला समर्थ है और जीवों को धर्म अर्थ काम एवं मोक्ष पदार्थ देते तुझे कोई देरी नहीं लगती बिलावल डंडा मुद्रा खिंदा अधारी ब्रह्म के भाई भवे भेख धारी आसन पवन दूर कर बवरे छोड़ कपट नित हर भज बावरे रहाऊ जिह तू जाचह सो त्रिभवन भोगी कह कबीर कैसो जग जोगी योगी हाथ में डंडा कानों में मुद्रा कफनी पहनकर बगल में झोली लटका कर भेषधारी बनकर भ्रम के भाव में ही भटकता रहता है हे बावले योगी योग अभ्यास का आसन एवं परिणाम की साधना छोड़ दे हे पगले यह कपट छोड़कर नित्य भगवान का भजन कर रहाऊ जिस माया को तू मांगता फिरता है उसे तो तीनों लोकों के जीव भोग रहे हैं कबीर जी कहते हैं कि इस जगत में एकमात्र ईश्वर ही सच्चा योगी है बिलावल इन्ह माया जगदीश गुसाई तुम्हारे चरण विसारे किंचत प्रीत न उपजे जन कौ जन कहाँ करह विचारे रहाऊ धृग तन धृग धन धृग एह माया धृग धृग मत बुद्ध फनी इस माया कौ दृढ़ कर राख है बांधे आप बचनी किया खेती किया लेवा देई परपंच झूठ गुमाना कह कबीर ते अंत विगूते आया काल निदाना हे ईश्वर इस माया के मोह में फंसकर जीवों ने तेरे चरण ही भुला दिए हैं अब लोगों को
तेरे लिए किंचित मात्र भी प्रीति उत्पन्न नहीं होती, वे बेचारे क्या कर सकते हैं। रहाऊ, यह तन धन माया सब धिकार योग्य है, धोखा देने वाली जीव की अकल एवं बुद्धि सब धिकार योग्य है। इस माया को भली भांति अपने वश में रखो, जिसने स्वयं ही परमात्मा के हुक्म अनुसार जीव बांधे हुए हैं, क्या खेती बाड़ी, क्या लेन देन अर्थात व्यापार, सारे परपंच का गुमान झूठा है। कबीर जी कहते हैं कि जब अंतिम समय काल आया तो जीव बहुत खवार हुए हैं। बिलावल, शरीर सरोवर भीतरे आछे कमल अनूप, परम ज्योत पुरखोत्तमो जाके रेख न रूप, रे मन हर भज ब्रह्म तजह जग जीवन राम। रहाऊ, आवत कछु न दिसई नह दिससे जात, जह उपजे वण से तही जिसे पूर्वण पात, मिथ्य कर माया तजी सुख सहज विचार, कह कबीर सेवा कर है मन मंझ मुरार। शरीर रूपी सरोवर में ही ब्रह्म परमात्मा रूपी अनुपम कमल खिला हुआ है, वह परम ज्योति परशोत्तम है, जिसका कोई रूप अथवा आकार नहीं है। हे मन, ब्रह्म संशय को त्याग कर भगवान जी का भजन करो, एक प्रभु ही सारे जगत का जीवन है। रहाऊ, यह आत्मा ना शरीर में आती दिखाई देती है और ना ही शरीर में से जाती नजर आती है। पुराण के पत्तों की तरह यह आत्मा जिस परमात्मा में से पैदा होती है, यह उसमें ही वलीन हो जाती है। जिसने माया को मिथ्या मानकर त्याग दिया है, उसने विचार कर सहज सुख पा लिया है। कबीर जी कहते हैं कि मन में निष्ठा पूर्वक परमात्मा जी का सिमरण करो। बिलावल, जन्म मरण का भ्रम गया गोविंद लिव लागी, जीवत सुन समाणिया गुर साखी जागी। रहाऊ, काशी ते धुन उपजे धुन काशी जाई, काशी फुटी पंडिता धुन कहाँ समाई, त्रिकुटी संद में पेखिया घट हूँ घट जागी, ऐसी बुद्ध समाचरी घट महत्यागी, आप ते जानिया तेज तेज समाणा, कह कबीर अब जानिया गोविंद मन माना। जब से गोविंद में लगन लगी है, मेरा जन्म मरण का भ्रम संशय दूर हो गया है, गुरु की शिक्षा से जाग गया हूँ और जीवित ही शून्य अवस्था में समाया रहता हूँ। रहाऊ, जो धवनी कास्य के घड़ियाल से पैदा होती है, वह पुनः उसमें ही समा जाती है। हे पंडित, जब कास्य का घड़ियाल जब मैंने देखा तो मेरे शरीर में ही आत्म ज्योति जाग गई, मेरे भीतर ऐसी बुद्धि पैदा हो गई कि मेरा मन मेरे शरीर में बसता हुआ ही त्यागी बन गया है, मैंने अपने आप को स्वयं ही जान लिया है, मेरी ज्योति परम ज्योति में वलीन हो गई है। कबीर जी कहते हैं कि अब मैंने जान लिया है और मेरा मन गोविंद से मान गया है। बिलावल, चरण कमल जाके रिद्धे बसह सो जन क्यों डोले देव, मानो सब सुख नवनिधता के सहज सहज जस बोले देव। रहाऊ, तब इह मत जाऊ सब महपेखे कुटिल गांठ, जब खोले देव बार बार माया ते अटके, ले नर जा मन तोले देव, जह उह जाई ते ही सुख पावे माया तास ना झोले देव। कह कबीर मेरा मन मानिया राम प्रीत कियो ले देव, हे देव जिसके हृदय में तेरे चरण कमल बसते हैं, ऐसा व्यक्ति कैसे विचलित हो सकता है, मानो उसके हृदय में जीवन के तमाम सुख एवं नौ निधियां बस गई हैं।
जो सहज ही तेरा यश गाता रहता है रहाऊ।